हेलो नमस्कार एंड अ वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल द व्यूअर्स वॉचिंग एनसीईआरटी लाइव इंटरैक्टिव सेशन एंड व्यूअर्स यू हैव ऑल कनेक्टेड विद अस थ्रू ई विद्या चैनल नंबर 10. लेट मी अप्राइज यू दैट फॉर दिस हाफ एन आवर वी हैव अ सेशन ऑफ मैथमेटिक्स फॉर ऑल क्लास 10 स्टूडेंट्स. वेल दिस चैप्टर द टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे इट इज़ नॉट न्यू because we are going to discuss about part 2 of trigonometry. This means that part 1 has been already done, the session has been conducted and it is there in NCERT official video playlist or video section for all of you. And let me also introduce you to our expert for the program. In the conversation we have with us Ms. Savita Gragji. Namaskar ma'am. Namaskar ma'am. आपका हमारे दर्शकों को भी नमस्कार जी. आपका बहुत बहुत स्वागत है. मैम इज सर्विंग एज एन एकेडमिक कोऑर्डिनेटर एट गीता निकेतन आवासीय विद्यालय फ्रॉम सलारपुर रोड कुरुक्षेत्र. व्यूअर्स इन दिस लाइव इंटरैक्टिव सेशन यू ऑल नो द डिफरेंट मीडियम्स थ्रू विच यू कैन कनेक्ट विद अस. वन ऑफ देम इज आर कॉन्टैक्ट नंबर फ्लैशिंग ऑन योर स्क्रीन. यू मे काइंडली नोट इट डाउन. इट इज 8800440559. बिसाइड्स दिस फील फ्री टू कनेक्ट विद अस एंड ऑल्सो रीच आउट टू अस. Write to us at dth.class10@ciet.nic.in. So without further ado, let's begin the conversation. और सबसे पहले मैम से जानते हैं कि हमने अपने पार्ट वन में क्या क्या डिस्कस किया था. लेट अस क्विकली रिवाइज दैट एंड देन वी विल प्रोसीड विद टुडेज प्रोग्राम. All right, Simran. So first we will discuss that which type of questions we have discussed in our part one. So in part 1, we already have discussed that what do we mean by t-ratios. T-ratios is undoubtedly a very new topic for all the students of class 10. So they have studied about t-ratios. Definitely they know about the base, perpendicular, hypotenuse in a right angle triangle, but they were not knowing that the ratio of the particular two sides of a right angle triangle are known as different t-ratios. For example, we have discussed that sine theta, that is the ratio of the perpendicular with the hypotenuse of a right angle triangle. Then we have discussed about the relationship between different T ratios. And the next thing is trigonometric ratios of the standard angles. This is the topic which we are going to discuss today. Before that, what is the relationship between the T ratios? Let us once recall the same as well. We have discussed that sine theta equals to perpendicular upon hypotenuse and cosec theta, that is equals to hypotenuse upon perpendicular, means both of these are reciprocal of each other, due to which we can simply say that sine theta equals 1 upon cosec theta and cosec theta equals 1 upon sine theta. Similarly, we also have discussed that cos is the reciprocal of secant, tangent is the reciprocal of cot if the angle is same. So today we are going to discuss trigonometric ratios of standard angles. So what do we mean by standard angles? Dear viewers, there are some angles for which the value of T ratios are equal. In the previous session we have discussed that किसी भी building की अगर आपको height calculate करनी है, अगर आपको माउंटेन की हाइट निकालनी है, अगर आपको किसी बिल्डिंग का किसी दूसरी बिल्डिंग से डिस्टेंस निकालना है, सो फॉर ऑल ऑफ दीज थिंग्स ट्रिग्नोमेट्री इज वेरी हेल्पफुल फॉर अस. मीन्स दिस इज नॉट अ टॉपिक हम बहुत से इस तरह के मीम्स देखते सुनते हैं कि बच्चे कहते हैं कि मन कर रहा है मैथ्स के उस टीचर के पास जाएं और पूछें कि वो ट्रिग्नोमेट्री जो आपने क्लास 10th में हमें पढ़ाई थी वो लाइफ में कहाँ काम आने वाली है. तो डियर व्यूअर्स, आप क्लास 10th तक बहुत सब कुछ पढ़ते हैं, इसका आंसर है हमारे पास. आप बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ते हैं, आप हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, एसएस और जिस भी फील्ड में हमारे बच्चे का इंटरेस्ट है. दिस इज आर एजुकेशन सिस्टम कि हम क्लास 10th तक सभी विषयों को वाइडर नोट पर पढ़ते हैं और उसके बाद अगर आपका इंटरेस्ट एक एस्ट्रोनॉट बनने में है, अगर आपका इंटरेस्ट चंद्रयान 3 की तरह कुछ और अच्छा डेवलप करने में है, आप एक अच्छे साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, तो अनडाउटेडली ट्रिग्नोमेट्री विल ऑलवेज बी हेल्पफुल टू यू ऑल. सो लेट अस प्रोसीड अहेड. अब बात करते हैं कि जब हम हाइट ऑफ एनी बिल्डिंग कैलकुलेट करने की बात कर रहे हैं या किसी एक बिल्डिंग का किसी दूसरी बिल्डिंग से डिस्टेंस निकालने की बात कर रहे हैं, या मैं यहाँ पर बैठकर मान लीजिए कोई एक बर्ड उड़ रहा है, पक्षी उड़ रहा है, मैं देखना चाहती हूँ कि मेरे आईज लेवल से, मेरे आई से उस
बर्ड का डिस्टेंस कितना है एट अ पर्टिकुलर टाइम, इंस्टेंट स्पीड जो सब आपके पास है अकॉर्डिंग टू दैट, तो वो सभी पॉसिबल है अगर आपको एंगल की नॉलेज है। यहाँ तक आप कुछ पूछना चाहेंगे सिमरन जी? मैम, जिस तरह से आपने एंगल को यहाँ पे मेंशन किया है, अक्सर बच्चे एक गलती कर देते हैं, वो टी रेशो में एंगल लिखना ही भूल जाते हैं। सो विदाउट स्पेसिफाइंग और मेंशनिंग एंगल, डज इट मेक एनी सेंस? दैट इज रियली अ ग्रेट क्वेश्चन हियर। सो आपने स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा, और इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल हम दे सकते हैं। लाइक आई हैव रिटन साइन ए, एंड लेट मी से साइन ए प्लस कॉस ए डिवाइड बाय साइन ए माइनस कॉस ए। सो क्या होता है, हमारे व्यूअर्स साइन प्लस कॉस दे सॉल्व देयर क्वेश्चन वेरी वेल, बट वो भूल जाते हैं कि विदाउट एनी एंगल कोई भी मीनिंग नहीं है। दैट रियली डज नॉट मेक एनी सेंस विदाउट एन एंगल, क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया कि जब कोई बर्ड उड़ रहा है, दिस इज माई आई लेवल, दिस इज द एंगल, सो यहाँ जो एंगल फ्रेम हो रहा है उस एंगल के बिहाफ पर ही आप टी रेशो अप्लाई कर पाएंगे। यानी अगर हमारे व्यूअर्स गूगल भी करते हैं या अपनी बुक्स में देखते हैं, सो दे विल बी एबल टू फाइंड कि ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल होती है, और उस टेबल में साइन 30 डिग्री, साइन 45 डिग्री और टेंजेंट 60 डिग्री, मीन देर आर सम स्टैंडर्ड एंगल्स जिनके लिए इन टी रेशियोज की वैल्यू हम कैलकुलेट करना आज ही सीखेंगे, एंड सम मोर एंगल्स आर देयर, क्योंकि जरूरी तो नहीं है कि हमने सोचा है एंगल 60 होना चाहिए तो वो 60 ही होगा, दैट कैन बी 59 डिग्री, दैट कैन बी 38 डिग्री। तो इन सभी एंगल से रिलेटेड एक ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल हमारे पास रहती है, उस टेबल को व्यू करना हमारे टीचर्स भी बच्चों को सिखाते हैं, और उसके बिहाफ पर ही आप किसी भी बिल्डिंग की हाइट, किसी भी रिवर की विड्थ, किसी भी पुल जो है, ब्रिज कहीं बना हुआ है, उस ब्रिज की हाइट फ्रॉम अ पर्टिकुलर रोड और फ्रॉम एनी रिवर्स बेस, तो ये सब निकालना तभी पॉसिबल है जब आपके पास एंगल डिफाइन होगा। सो विदाउट एनी एंगल टी रेशियो का कोई भी मीनिंग नहीं रहता। और अभी हम प्रोसीड करते हैं विद आवर टॉपिक अहेड। तो आप हमेशा हमेशा ध्यान रखेंगे कि किसी भी टी रेशियो को लिखते हुए उसका एंगल मेंशन करना हम ना भूलें। यस, हियर वी आर डिस्कसिंग अबाउट 45 डिग्री। इफ द स्टैंडर्ड एंगल इज 45 डिग्री, तो देखिए अभी आप ऑल 6 टी रेशियोज हम मेंशन कर देते हैं। दीज आर साइन 45 डिग्री, कोस 45 डिग्री, टेन 45 डिग्री, and undoubtedly the reciprocal of sine, that is cosecant 45, then secant 45 degree and then cot 45 degree। हम इन सभी की values अभी निकालना सीख जाएंगे within a very few minutes। देखिए ये एक ऐसी right angle triangle है जिसमें base angle हमने 45 degree लिया है। So if the base angle is 45 degree and one angle is right angle, that means 90 degree, definitely other angle भी कितने degree का होगा? 45 degree। So अगर आपके पास angle A and angle C both are equal, in that case आपको पता है that AB and BC both of these sides will also be equal, because we know that the sides opposite to equal angles are equal। So अगर AB and BC एक दूसरे के equal हैं, That means ये एक ऐसी ट्राइंगल है जो राइट एंगल तो है ही, साथ साथ आइसोसेलस ट्राइंगल भी है, क्योंकि एनी ट्राइंगल इन विच टू साइड्स आर इक्वल, दैट इज नॉन एज ए आइसोसेलस ट्राइंगल। सो इन दिस आइसोसेलस ट्राइंगल, इफ यू वॉन्ट टू फाइंड द वैल्यू ऑफ ए सी, दैट इज हाइपोटेन्यूज इन दिस ट्राइंगल, दैट विल बी अंडर रूट ऑफ बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर, एंड ऑन कैलकुलेटिंग द सेम वी आर एबल टू गेट, दैट इज रूट टू इंटू ए यूनिट्स। अब अगर आपको वैल्यू कैलकुलेट करनी है साइन 45 डिग्री की, सो जैसा कि हमने प्रीवियस सेशन में सीखा था दैट साइन थीटा इक्वल्स परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, सो दिस विल बी परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज। इफ वी थिंक दैट एंगल ए इज द बेस एंगल, देन BC is the perpendicular divided by hypotenuse AC, और अभी हम values सभी put कर देते हैं। आपने BC को assume किया है A, so that will be A divided by root 2A, and on solving the same, we come to know that the value of sine 45 degree is 1 upon root 2.
So if sine 45 is 1 upon root 2 with the help of the sine, we come to know that the cosecant 45 degrees value is root 2 upon 1 because that is just the reciprocal of sine. Similarly, if you want to find the value of cos 45, that is base divided by hypotenuse, which is a divided by root 2a, and undoubtedly again 1 upon root 2, this is the value of cos 45, due to which secant 45 is root 2. Similarly, tangent 45, that will be perpendicular upon base. Or Jisapi's question may, we can understand that perpendicular and base both are a, therefore this will be 1. Cot is undoubtedly the reciprocal of the same. So, is tarah se 45 degree ke liye aap all 60 ratios calculate kar sakte hain. Now, we will discuss all the 60 ratios and their values for base angle 60 degree. So, 60 degree, if you will discuss about the value 60 degree, for that you need to go for an equilateral triangle. Let us take an equilateral triangle. आप बहुत अच्छे से जानते हैं that equilateral triangle means a triangle in which all the three sides are equal to each other. So here we have taken a triangle ABC which is equilateral. So all the sides have been considered to be A units. AB, BC and CA equals to A. And what we have done, क्योंकि आपको पता है T ratios की value in case of 90 degree और in case of right angle triangle ही calculate कर सकते हैं. So for that आपने एक perpendicular AD draw किया on the side BC. जैसे ही BC side पर आपने perpendicular draw किया, आपके mind में immediate click करना चाहिए that in an equilateral triangle the altitude is also the median. Therefore AD is also median. Median means एक ऐसी line from the vertex, from one of the vertex of the triangle जो opposite side को two equal parts में divide करती है. यानी आपके पास BD and DC definitely equal होंगे. तो आपको पता है कि BC equals to आपने A units लिया था. BD equals to DC होने का मतलब क्या हुआ? That both of these will be half of A. So now if you want to go through the triangle, any of the right angle triangle, ADC triangle को अगर हम view करते हैं, तो इस triangle में हम बहुत easily बोल सकते हैं, देखिए आपके पास hypotenuse given है, हमने AC को assume किया है, then AC equals A unit, आपके पास base भी है, A upon 2, and you want to find the value of AD, तो AD आप कैसे निकाल पाएंगे, AD equals under root of hypotenuse square minus base square. And on solving the same, बहुत easily LCM लेने पर, we can say that the value of AD is root 3A divided by 2 units. तो आपके पास इस right angle triangle में base है, perpendicular है, height है. और आपको value calculate करनी है sin 60 degree की. Sin 60 degree, that means this is the base angle and the side, let us highlight the side just opposite to this, that means this AD, this will be considered as the height or perpendicular, you can say. So sin 60 equals AD divided by AC, which can further be written as root 3 A upon 2 whole divided by A, and on solving the same we are able to get the value of sin 60 to be root 3 upon 2. So this is all up to here. जैसा हमने calculate किया है sin 60 degree, similarly you people will be able to find all remaining 5 T ratios. Now we will discuss the same for 30 degree. Okay, T ratios for 30 degree, जो basic concept है, एकदम similarly जैसे हमने अभी 60 degree के लिए किया था, you will do it like that. AC equals A unit, DC equals A upon 2 units. और AD की वैल्यू विद द हेल्प ऑफ पाइथागोरस थ्योरम जब हमने कैलकुलेट की, दैट इज रूट 3 ए अपॉन 2 यूनिट्स. अभी वैल्यूज निकालनी है टी रेशियोज की फॉर द एंगल 30 डिग्री. और 30 डिग्री के लिए आपको क्या करना होगा, यू विल जस्ट थिंक दैट यस दिस इज 30 डिग्री बिकॉज ये जो दोनों ट्राइंगल्स हैं जो आपने एल्टीट्यूड ड्रॉ किया है AD, दैट हैज डिवाइडेड द गिवन ट्राइंगल ABC इनटू टू कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स.
If these two triangles are congruent और हमें पता है complete angle A is 60 degree, then this will be 30, this will also be 30. That means now we will treat AD as base and the side just opposite to this, which is DC, that will be treated as the perpendicular. So in the previous concept, हमने discuss किया था sin 60 की value, अभी हम कोई भी और value tangent 30 calculate कर लेते हैं. That is equals to perpendicular upon base and undoubtedly जो हमने yellow color में यहाँ highlight की है side, that is the perpendicular, that means DC divided by the base AD, which can be written as A upon 2 divided by AD, which is root 3 A upon 2, which can be further rewritten as A upon 2 multiplied by this. And from here we come to know that the value of tangent 30 degree is 1 upon root 3. Now let us discuss all the t ratios for 0 degree. 0 degree का मतलब क्या है कि जो बेस एंगल है वो 0 हो जाए. तो बेस एंगल यहाँ कुछ एक इमेजेस की हेल्प से इस चीज़ को क्लियर किया गया है कि जैसे जैसे हम हाइपोटेन्यूज को या बेस एंगल को हम कम करते जाते हैं, रिड्यूस करते जाते हैं, बेस एंगल यहाँ थोड़ा रिड्यूस हुआ, थोड़ा और रिड्यूस और रिड्यूस और रिड्यूस करते करते देयर विल बी अ टाइम जब आपका हाइपोटेन्यूज बेस के साथ कोइंसाइड कर जाएगा, राइट. कोइंसाइड करने का मतलब है कि जो बेस एंगल है वो कंप्लीट 0 डिग्री रह गया. जैसे ही वो 0 डिग्री हुआ तो परपेंडिकुलर जो है दैट बिकम्स 0, एंड इन दैट केस साइन 0 डिग्री इज परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज व्हिच विल बी नोन एज 0. और इसी तरह से अगर बात करते हैं cos 0 की, दैट इज इक्वल्स टू बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज. हमने देखा कि हमारे ट्राइंगल का हाइपोटेन्यूज जो है वो बेस को ही कोइंसाइड कर गया. So both of these things will be equal. In that case, the value of cos 0 degree is 1. बिल्कुल इसी तरह से 90 degree के लिए जब आप discuss करेंगे, तो in that case, ये angle हमारा decrease होता जाएगा और decrease होते होते perpendicular और hypotenuse will become, will coincide each other, and in that case, the value of sin 90 will be 1, the value of cos 90 will be 0, और इस तरह से हम बाकी सभी टी रेशियोज फॉर ऑल दीज फाइव स्टैंडर्ड एंगल्स कैलकुलेट कर सकते हैं. कौन कौन से एंगल्स थे ये? 0 डिग्री, देन 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री एंड 90 डिग्री. सो द टेबल हैज बीन मेंशनड हियर. इन टेबल वी हैव मेंशनड द वैल्यू ऑफ साइन, कोस एंड टेंजेंट. सो कोसेकेंट की अगर आप बात करते हैं, वी नो दैट कोसेकेंट इज द रेसिप्रोकल ऑफ साइन, यानी कोसेकेंट थीटा की वैल्यू रहती है 1 divided by sin theta, so that will become infinity or not defined for 0 degree. For 30 degree, the value of cosecant is 2 upon 1, or if the denominator is 1, that can simply be rewritten as only 2. Thus, this is root 2, 2 upon root 3, and then 1. Similarly, the value of secant theta is 1 upon cos theta. So, reciprocal of cos theta ki help se, you can find the value of secant for all these five standard angles. And similarly, cot is the reciprocal of tangent. That value, all the values can be known by the help of tangent theta for all given standard angles. So, remarks are mentioned here which are very important to know. First of all, if theta increases from 0 degree to 90 degree, जैसा कि आप टेबल की हेल्प से देख सकते हैं, जब थीटा की वैल्यू 0 डिग्री थी, एट दैट टाइम साइन थीटा 0 था, और जब थीटा इंक्रीज होकर 0 टू 90 डिग्री तक पहुंचा है, एट दैट टाइम द वैल्यू ऑफ साइन थीटा विल बिकम 1. सो एज द वैल्यू ऑफ थीटा इंक्रीजेस, साइन थीटा ऑल्सो इंक्रीजेस. एज थीटा डिक्रीजेस, साइन थीटा डिक्रीजेस. लेकिन कोस के लिए ये जो रिलेशनशिप है ये वाइस अपोजिट रिलेशनशिप है. जैसे जैसे थीटा इंक्रीज होता है, कोस थीटा डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा. जैसा कि हम इस टेबल में देख सकते हैं, दैट कोस 0 इज 1 एंड कोस 90 इज 0. सिमिलरली थीटा के इंक्रीज होने पर टेंजेंट थीटा विल आल्सो इंक्रीज. टेंजेंट 0 डिग्री 0 होता है एंड टेंजेंट 90 डिग्री की वैल्यू इंफिनिटी होती है. सो टेंजेंट थीटा इंक्रीजेस एज थीटा इंक्रीजेस. द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ 1 अपॉन सेकंड थीटा. अब 1 अपॉन सेकंड थीटा का मतलब सिंपली है कोस थीटा. कोस थीटा की वैल्यू मैक्सिमम 1 होती है, दैट कैन नेवर बी ग्रेटर देन दैट. इस
कॉन्सेप्ट को हमने बहुत अच्छे से अपने प्रीवियस सेशन में भी डिस्कस किया था कि हाइपोटेन्यूज इज द लॉन्गेस्ट साइड, दैट्स व्हाई इट इज हैपनिंग. And then cos theta decreases from 1 to 0 as theta increases from 0 to 90 degree. Cos theta and sin theta cannot be greater than 1. इन दोनों की वैल्यूज कभी भी 1 से ज्यादा नहीं होती और secant theta और cosecant theta की वैल्यू कभी भी 1 से छोटी नहीं होती. Numerically we are discussing it. And then tangent theta and cot theta can have any real value. मतलब हम बात करें कि टेन थीटा और फोर थीटा की जो रेंज है वो नेगेटिव इन्फिनिटी टू पॉजिटिव इन्फिनिटी मूव करती है, तो इन दोनों की वैल्यू कोई भी रियल वैल्यू हो सकती है. बट इन क्लास टेन वी विल जस्ट डिस्कस अबाउट द एंगल्स 0 टू 90 डिग्री, दैट मीन्स वी विल डिस्कस अबाउट द पॉजिटिव वैल्यूज. Ma'am, before proceeding ahead, I would like to ask you, what are some of the common mistakes that students generally make while solving the different questions associated with trigonometry? जी बिल्कुल, students को mistake होती है. The reason behind that is, I think I got the question which you have asked. The reason behind that is simply that many students are there जो ये बेसिक वैल्यूज को समझ नहीं पाते. जैसा कि हम लोग साइन 30 की वैल्यू होती है 1/2, साइन 60 की वैल्यू होती है √3/2. स्टूडेंट्स इस कॉन्सेप्ट को समझते नहीं हैं, वो सिर्फ इसको रोट लर्निंग में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, लर्न करने की कोशिश करते हैं, जिस वजह से उन्हें इस तरह की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा फेस करनी. इसीलिए आज हमने जब अपना टॉपिक स्टार्ट किया, वी हैव स्टार्ट डिस्कसिंग तरह से हम बता सकते हैं कि साइन 45 की वैल्यू क्या है. यानी हमारे स्टूडेंट्स लर्न करें, सीखें कि कैसे आप उसे कैलकुलेट कर सकते हैं बाय ड्राइंग द राइट एंगल ट्रायंगल, दैट कैन बी इजीली पॉसिबल. सो ट्रिग्नोमेट्री है, न्यू कॉन्सेप्ट है. जब आप नर्सरी क्लास में भी थे, एट दैट टाइम आपको वैल्यू ऑफ मीन्स सिंपली ए बी, जब राइटिंग स्किल्स पर आप आए थे, इन चीज़ों को भी लिखने में बहुत टाइम लगा था. तो क्लास टेंथ इज कैन बी नॉन एज द नर्सरी फॉर ट्रिग्नोमेट्री. थोड़े से एफर्ट्स लगेंगे, बट अगर हम इंटरेस्ट लेना शुरू करते हैं, सो डेफिनेटली डेफिनेटली दिस विल बी द ईजिएस्ट टॉपिक फॉर ऑल ऑफ आर व्यूअर्स. एंड आई हैव द डेटा रिलेटेड टू द सेम ऑफ मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स. ऑल राइट, दैट्स वंडरफुल टू नो. सो लेट्स प्रोसीड विद फ्यू क्वेश्चंस. जी बिल्कुल. So let us proceed ahead. And now we just have learned about various values of t ratios at various angles. And this is a question जो angle से हटकर हम एक discuss कर रहे हैं. That AB is given to be 29 units, BC is given to be 21 units. Angle ABC is theta. स्टैंडर्ड एंगल नहीं लिया, जनरल एंगल हमने लिया है, दैट इज थीटा. एंड आई वांट टू फाइंड द वैल्यू ऑफ कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा. सो डियर व्यूअर्स, अगर आपको कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा कैलकुलेट करना है, फॉर दैट फर्स्ट देयर इज अ नीड टू फाइंड द बेस. आई विल हेल्प यू जस्ट टू नो अबाउट हाउ टू कैलकुलेट द क्वेश्चन. आप बेस कैलकुलेट जैसे ही कर लेंगे, सो कॉस स्क्वायर थीटा आपको पता है दैट इज इक्वल्स टू बेस स्क्वायर डिवाइड बाय हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, एंड साइन स्क्वायर थीटा दैट इज परपेंडिकुलर स्क्वायर डिवाइड बाय हाइपोटेन्यूज स्क्वायर. आप वैल्यूज कैलकुलेट करेंगे और यहाँ पुट करेंगे. यहाँ एक बहुत बहुत अच्छा सा कॉन्सेप्ट है आप लोगों को बताने के लिए, दैट कोस स्क्वायर थीटा सिंपली मीन्स कोस थीटाज वैल्यूज स्क्वायर. जो भी कोस थीटा की वैल्यू है उस वैल्यू का ही स्क्वायर करना है. कोस थीटा का मतलब कोस और थीटा का प्रोडक्ट बिल्कुल भी नहीं है. इसका मतलब है थीटा की किसी वैल्यू के लिए कोस की क्या वैल्यू होती है. इसका मतलब ये कभी भी नहीं है, थीटा का स्क्वायर नहीं होगा, एंगल का स्क्वायर नहीं होगा. ऑलराइट, सो यू विल जस्ट फाइंड बोथ ऑफ दीज वैल्यूज एंड पुट दीज वैल्यूज हियर, यू विल बी एबल टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. नाउ लेट अस प्रोसीड अहेड. व्हाट दिस क्वेश्चन इज, इफ एंगल बी एंड एंगल क्यू आर एक्यूट एंगल्स, जैसा कि हम इस फिगर में देख सकते हैं दैट दिस इज एन एक्यूट एंगल एंड दिस इज एन एक्यूट एंगल, सच दैट साइन बी इक्वल्स साइन क्यू. सो साइन बी इक्वल्स साइन क्यू, ऐसा लिखते ही हमारे माइंड में इमीडिएट जो कॉन्सेप्ट आता है, साइन बी का मतलब हुआ ए सी डिवाइडेड बाई ए बी, एंड साइन क्यू इज पी आर डिवाइडेड बाई पी क्यू,
इफ बोथ ऑफ दीज आर इक्वल टू ईच अदर देन आपको प्रूव करना है कि एंगल बी और एंगल क्यू एक दूसरे के इक्वल हो जाए. मतलब अगर किन्हीं दो स्पेसिफाइड एंगल्स के लिए टी रेशियोज इक्वल हैं तो वो दोनों एंगल्स भी आपस में न्यूमेरिकली इक्वल होंगे. सो चेक करते हैं कि इक्वल होंगे कि नहीं होंगे. उसके लिए अगर हम सिंपली इन दोनों ट्राइंगल्स को थोड़ा सा पीछे के कॉन्सेप्ट पे हम जा रहे हैं सिमिलर प्रूफ कर देते हैं तो इनके सिमिलर प्रूफ होते ही डेफिनेटली इनके एंगल्स आपस में इक्वल होंगे. सिमिलर कैसे प्रूफ करें, आपके सामने दो साइड्स का रेशियो तो यहाँ से बहुत इजीली इक्वल आ सकता है. लेट अस सपोज दैट दिस रेशियो इक्वल्स टू के, तो AC को हम लिख सकते हैं K इंटू AB एंड PR इक्वल्स K इंटू PQ. ऐसा लिखने की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि हम देख सकते हैं कि AC और AB के रेशियो की यहाँ बात हो गई बट BC साइड इज नोवेयर. तो BC की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए पाइथागोरस थ्योरम अगर आप लगाते हैं दैट इज AB स्क्वायर माइनस AC स्क्वायर का रूट व्हिच इज इक्वल्स टू बाय यूजिंग दीज वैल्यूज अंडर रूट ऑफ K स्क्वायर माइनस 1 इनटू AB. ओके लेट अस वंस कैलकुलेट द सेम, इट विल बी 1 माइनस K स्क्वायर इनटू AB और जो हमने लिखा है ये भी ठीक है, लेकिन आपने जो वैल्यू कैलकुलेट की है दैट इज द वैल्यू ऑफ ए सी. सो लेट अस जनरेट द सेम वैल्यू, दैट मीन्स द वैल्यू ऑफ बी सी व्हाट विल बी दैट, दैट इज सिंपली अंडर रूट ऑफ ए बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर. सो ए बी कैन बी टेकन कॉमन एंड द वैल्यू विल बी अंडर रूट ऑफ 1 माइनस के स्क्वायर इंटू ए बी यूनिट्स. इसी तरह से अगर हम पी आर इज ऑलरेडी देयर विद अस, पी क्यू इज ऑलरेडी देयर विद अस, सो अगर आप क्यू आर की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे दैट विल डेफिनेटली बी द हाइपोटेन्यूज, दैट मीन्स पी क्यू इंटू अंडर रूट ऑफ 1 माइनस के स्क्वायर. और अगर यहाँ से हम रेशियो निकालते हैं बी सी और क्यू आर का, सो आप देख सकते हैं दैट इज इक्वल टू ए बी अपॉन पी क्यू, क्योंकि हमने वैल्यू पुट की बी सी की विच इज ए बी इंटू रूट 1 माइनस के स्क्वायर एंड द वैल्यू ऑफ क्यू आर इज PQ into under root of 1 minus K square. So that is simply AB upon PQ. Yes. Ma'am, due to paucity of time, we might not be able to take another question in the segment here itself. So let's try and finish this one very quickly. This will be the last question for today. I'm just summing it up. Sure, and then the session will be over from my side. So this will be AC divided by PR. From here only it is happening. AC upon AB, AB or PR को अगर हमारे viewers cross multiply करते हैं, so they are able to see that by S similarity criteria, both of the triangles are similar. So that's all for today. क्योंकि दोनों triangles similar हैं, then angle B and angle Q will be equal. We will proceed ahead with many more questions in our next session. Of course, ma'am. Thank you so much for connecting with us and thank you for sharing all these details regarding trigonometry. And I'm pretty sure that trigonometry will won't be this difficult after we have heard this chapter, we have listened it out and understood it well. Thanks a lot. Thank you, ma'am. And I would like if any queries from our kids are there, then we'll discuss that ahead. Sure, ma'am. We might treat them in some of the later sessions. Thank you once again to all the viewers who have connected with NCERT for this particular live interactive session. And viewers, before wrapping up this conversation, an important piece of information regarding the availability of NCERT textbooks for all of you. It is also flashing on your screens. NCERT textbooks for the academic year 2023 to 2024, they are widely available all across the country. You may purchase them directly from the different sales counters of NCERT that are currently located at New Delhi, Ahmedabad, Bangalore, Kolkata and Guwahati. Also, you can place an order online for these particular textbooks through the website link flashing on your screens. And in case if you would like to download them, then it's also possible. For any further details, feel free to connect with us and explore the website of NCERT. That will be www.ncert.nic.in. Thank you once again. Do not go anywhere. Next up, we have our program, our session of class 10th, Social Science. For all our viewers, and the topic that we are going to discuss is Rise of Nationalism in India. So keep connected and stay watching eVidya channels. Namaskar.